Yes, now we will discuss about the next one concept of chapter number 3, which is the nominal and the real GDP. And here we will discuss about ki GDP ko hum kis tarike se calculate karte hain. The main thing is there. We know very well ki GDP kya hota hai. Simply, it is the market value of the final goods and services produced within the domestic territory of a country during the period of an accounting year. And generally, if the question arises about the nominal GDP and the real GDP, यहाँ पर question ये arise हो रहा है कि suppose अगर हमें final goods and services की market value चाहिए, तो market value के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? We just have to multiply the quantity with the prices. कि अगर हमें value चाहिए किसी चीज की, तो quantity को prices के साथ multiply करना पड़ेगा, right? Here the now the question arises कि nominal GDP में कौन से prices use किए जाते हैं और real GDP में कौन से prices use किए जाते हैं. There is only the one difference between both of these terms कि nominal GDP में जो prices use किए जाते हैं वो current prices किए जाते हैं. Current refers to the prices related to the current year. कि जो current year के prices है, that will be considered in order to calculate the GDP. On the opposite side, in the case of the real GDP in that mainly the prices are related to the base year, or we can say the constant prices are constant, as like in the index number ki jaise hum ek base year le lete the aur then current year ke prices ke basis pe index calculate kiya jata tha. Here similar in the case of the nominal GDP, if you are going to calculate the GDP, to quantity kya hai? Quantity of final goods and services produced during the accounting year and multiplied by P. P refers to the prevailing existing prices, current year prices during the accounting year. तो इसमें mainly क्या आ जाता है कि actual में जो nominal GDP है वो कैसे increase होता है जब वहाँ पर, या तो general जो sense चलता है हमारा, when there is an increase in the GDP, the mainly we can say that कि GDP कब increase करती है. Suppose अगर हम एक logic लगाएं, तो या तो वो क्वांटिटी इंक्रीज हो जाए तब भी वो इंक्रीज हो जाएगी, प्राइसेस इंक्रीज हो जाए तब भी वो इंक्रीज हो जाएगी, राइट, ड्यू टू एनी ऑफ द रीजन. यहाँ पर हम मेनली क्या आ जाता है नॉमिनल जीडीपी के अंदर, कि जनरली अगर आपका प्राइस लेवल इंक्रीज हो जाए देन ऑल्सो द नॉमिनल जीडीपी विल बी इंक्रीज्ड. द सिंपल थिंग कि मोनेट्री लेवल पर यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि प्राइसेस में आने वाले चेंजेस की वजह से जीडीपी जो है वो इंक्रीज हो सकता है. और अगर हम कंपैरिजन करें द रियल जीडीपी एंड द नॉमिनल जीडीपी, देयर विल बी सम डिफरेंसेस आल्सो बिटवीन इट. इनिशियली वी विल डिस्कस अबाउट द कंसेप्ट ऑफ द रियल जीडीपी कि रियल जीडीपी क्या होता है. रियल जीडीपी सिंपली रेफर्स टू द जीडीपी एट द कॉन्स्टेंट प्राइस. हेयर द कॉन्स्टेंट मीन्स द प्राइजेस ऑफ द बेस ईयर. कॉन्स्टेंट का मेनली मीनिंग क्या आ जाएगा कि बेस ईयर की प्राइजेस. तो नो डाउट वी नो वेरी वेल कि जीडीपी क्या होता है, मार्केट वैल्यू ऑफ द फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड विद इन द डोमेस्टिक टेरिटरी ऑफ ए कंट्री ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ एन अकाउंटिंग ईयर. अब यहाँ पर मेनली क्या किया जा रहा है, द मेनली द बेस ईयर इज द ईयर ऑफ द कंपेरिजन. कि बेस ईयर ले लिया जाता है और बेस ईयर के प्राइजेस को कंसिडर किया जाता है. The real GDP will also be equal to the quantity into price, but here we use the prices star, means the prices refers to the prices existing in base year, not in the current year. कि suppose मैं 2020 की बात करूं, suppose we want to get the amount of the GDP on the basis of the prices of 2015, so that will be termed as the prices of the बेस ईयर. के 2015 के प्राइसेस पे हम क्या कर रहे हैं, आज की जीडीपी को कैलकुलेट कर रहे हैं. और यहाँ पर जीडीपी एक्चुअल में कब इंक्रीज होती है, जब सिर्फ एक्चुअली
क्वांटिटी में इंक्रीज होता है, ना कि प्राइजेस में होने वाले इंक्रीज से वहां पर क्या होगा, आपकी जीडीपी भी इंक्रीज शो करेगी। हेयर वी कैन गेट कि अगर हम नॉमिनल जीडीपी को एस्टिमेट कर रहे हैं या रियल जीडीपी को एस्टिमेट कर रहे हैं, तो हाउ द क्वांट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम हाउ द क्वांटिटी एंड द प्राइस इफेक्टेड। अब हम देखिए, सिंपली वी आर जस्ट लुकिंग ऑन द एग्जाम्पल ऑफ द नॉमिनल जीडीपी। तो नॉमिनल जीडीपी के अंदर आप क्या देखेंगे कि एक इकोनॉमी है, वो वीट क्लोथ शुगर प्रोड्यूस कर रही है। अब यहाँ पर क्या सिचुएशन आई देखो, ऑन द बेसिस ऑफ द नॉमिनल जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी में क्या होगा, जो करंट ईयर है उसी के प्राइजेस को कंसीडर किया जाएगा। सपोज यहाँ 20 टन थी 100 मीटर 5 टन, यहाँ भी 20 टन थी 100 मीटर एंड 5 टन। इट मीन्स एज पर दिस ऑब्जर्वेशन वी विल अंडरस्टैंड इट वेरी केयरफुली कि जो 2011-12 ईयर है और 2018-19 है, दोनों में जो प्रोडक्शन हो रही है वो सेम हो रही है, बराबर हो रही है। बट यहाँ पर जो प्राइजेस है वो 105 और 500 है, यहाँ पर जो प्राइजेस है वो 1020 एंड 1600 है। नाउ हाउ टू कैलकुलेट द जीडीपी प्राइस इनटू क्वांटिटी। तो जीडीपी एट मार्केट प्राइस 2520 मीन्स टोटल इज देयर दैट इज द 5000, ऑन द ऑपोजिट साइड 20,000, 2,000 एंड 8,000, दिस इज 30,000। तो यहाँ पर मेनली क्या आया देखो, क्वांटिटी सिमिलर है बट ड्यू टू द चेंज इन द प्राइजेस वी कैन से कि 2011-12 के प्राइजेस अलग थे, 2018-19 के प्राइजेस अलग है, तो हमारी जीडीपी की जो वैल्यू है दैट इज आल्सो डिफरेंट। बट ऑन द ऑपोजिट साइड अगर आप रियल जीडीपी को एस्टिमेट करते हैं, तो रियल जीडीपी में अगर हम कहें कि इंक्रीज कब होगा, रियल जीडीपी में एक्चुअली अगर आपके प्राइसेस सेम है, सपोज 105 एंड 500, इट कैन इंक्रीज ओनली इन ए सिचुएशन व्हेन द एक्चुअली क्वांटिटी इज गोइंग टू बी इंक्रीज, कि जब एक्चुअल में प्रोडक्शन बढ़ी है, ना कि प्राइसेस बढ़ने से। अब यहाँ पे एक्चुअल में इंक्रीज कैसे हुआ, दिस इज 5000, दिस इज 9000, तो एक्चुअली जो आपकी क्वांटिटी दैट वाज इंक्रीज्ड, क्योंकि आपके प्राइसेस तो कांस्टेंट हैं। रियल जीडीपी में जो भी आप प्राइसेस यूज करेंगे दैट विल बी ऑफ द बेस ईयर, नो चेंजेस कैन बी देयर इन द प्राइसेस। सो सिंपली हेयर फ्रॉम अबव द टू केसेस वी कैन कंक्लूड दैट इफ द रियल जीडीपी इज इंक्रीजिंग, इट कैन इंक्रीज ओनली द सिचुएशन व्हेन द एक्चुअल क्वांटिटी इज इंक्रीज्ड। बट ऑन द ऑपोजिट साइड द नॉमिनल जीडीपी कैन ऑल्सो बी इंक्रीज इवन विदाउट द इंक्रीजेज इन द एक्चुअल क्वांटिटी, इट कैन इंक्रीज ड्यू टू द चेंजेस इन द प्राइजेज ऑल्सो, राइट। सो हेयर द कंक्लूजन कैन बी देयर कि अगर एक इकोनॉमी में हम बात करें कि वेलफेयर हो रहा है या नहीं हो रहा, इकोनॉमी आगे बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है, तो जनरली क्या होता है कि जनरली इट इज कंसिडर्ड दैट द रियल जीडीपी इज ऑलवेज रिफ्लेक्टिंग इन द चेंज ऑन द लेवल ऑफ आउटपुट, राइट। तो वहां पर मेनली आ जाता है कि जनरली एज कंपेयर टू द नॉमिनल जीडीपी, द रियल जीडीपी इज कंसिडर्ड बेटर इंडेक्स फॉर द वेलफेयर और द इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ एन इकोनॉमी रेदर देन एज कंपेरिजन टू द नॉमिनल जीडीपी। क्यों? क्योंकि रियल जीडीपी में एक्चुअली कब चेंजेस आते हैं, जब एक्चुअली क्वांटिटी में इंक्रीज हुआ, प्राइसेस में आने वाले चेंजेस की वजह से कुछ भी चेंज शो नहीं हो रहा। सो जीडीपी इट इज आल्सो नोन एज द जीडीपी एट करंट प्राइस, जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस। जीडीपी एट करंट प्राइस मींस द नॉमिनल जीडीपी और जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस मींस द रियल जीडीपी। जीडीपी नॉमिनल जीडीपी कब इंक्रीज हो सकता है, इवन की आउटपुट में चेंज ना भी आए, सिर्फ प्राइसेस में चेंज आ जाए। बट रियल जीडीपी में कब चेंज आएगा, जब एक्चुअली क्वांटिटी में चेंज आएगा, राइट। नॉमिनल जीडीपी इज नॉट ए गुड गुड वे ऑफ गेटिंग द लेवल ऑफ द ग्रोथ ऑफ द इकोनॉमी, बट रियल जीडीपी इज ए गुड मेजर ऑफ वेलफेयर ऑफ पीपल। नाउ द क्वेश्चन अराइज हाउ यू कैन कन्वर्ट द नॉमिनल जीडीपी इनटू द रियल जीडीपी।
तो यहाँ पर हमारा एक सिंपल सिंपल सा फॉर्मूला आ जाता है, यू कैन यूज इट, कि सिंपली हमारी जो जीडीपी है करंट कांस्टेंट प्राइस पे, मींस द रियल जीडीपी, तो आपका नॉमिनल जीडीपी मींस द जीडीपी एट करंट प्राइस डिवाइडेड बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100, कि सपोज आपकी जो जीडीपी है 2011 में दैट वाज 100 करोड़, 2019 में वो 200 करोड़ हो गई नॉमिनल जीडीपी, और प्राइस इंडेक्स 100 से 400 हो गया, मींस कि जो 2011 में 100 रुपीस की वैल्यू थी वो 2019 में 400 की वैल्यू है. सो वी कैन कन्वर्ट इट यूजिंग द फॉर्मूला लाइक दिस. नॉमिनल और सिमिलरली अगर आपको नॉमिनल रियल को नॉमिनल में कन्वर्ट करना है, यू कैन डू इट विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला. डिपेंड्स अपॉन द रिक्वायरमेंट इफ एनी ऑफ द जीडीपी इज देयर. नॉमिनल जीडीपी इज इक्वल टू रियल जीडीपी इनटू प्राइस इंडेक्स डिवाइडेड बाय 100. एनी ऑफ द वे यू कैन यूज. वन मोर स्मॉल टर्म इज देयर कि जीडीपी डिफ्लेटर क्या होता है. तो जीडीपी डिफ्लेटर क्या है, इट इज द सिंपल रेशियो. रेशियो किस बीच में, किसके बीच में, नॉमिनल और रियल जीडीपी के बीच में. जीडीपी डिफ्लेटर इज इक्वल टू जीडीपी एट करंट प्राइस डिवाइडेड बाय जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस इन 200. और वी कैन आल्सो कॉल जीडीपी इज इक्वल टू नॉमिनल जीडीपी डिवाइडेड बाय रियल जीडीपी इन 200. सो सिंपली द दिस वाज अ कंसेप्ट ऑफ द रियल जीडीपी एंड द नॉमिनल जीडीपी. नाउ अ स्मॉल कंसेप्ट इज देयर, दैट इज द आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट द रियल जीडीपी इज मेनली कंसिडर्ड एज एन इंडेक्स ऑफ द वेलफेयर ऑफ द इकोनॉमी. तो यहाँ पर क्या आ जाता है, वेलफेयर एक्चुअल में क्या होता है कि द मेन थिंग कि एक इकोनॉमी में कितने ज्यादा से ज्यादा गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो अवेलेबल हैं फॉर द पीपल. सो हेयर वी वी कैन कंसिडर कि जो रियल जीडीपी है दैट विल बी कंसिडर्ड एज द इंडेक्स ऑफ द वेलफेयर ऑफ द पीपल. मीन्स कि अगर रियल जीडीपी में इंक्रीज हो रहा है, इट मीन्स एक्चुअली आउटपुट में इंक्रीज हो रहा है, राइट. इफ अदर थिंग्स आर बीइंग कॉन्स्टेंट, सिंपली वी नो कि ज्यादा गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो अवेलेबल है और ज्यादा वेलफेयर हो रहा है. द मेन थिंग कि यहाँ पर मेनली क्या आ जाता है कि जब भी कभी ग्रोथ रेट की बात की जाती है कि एक इकोनॉमी में एक्चुअली कितनी ग्रोथ हो रही है, सो सिंपली वी कैन से हायर द ग्रोथ ऑफ द जीडीपी विल बी, वी कैन से कि उतना ही ज्यादा फ्लो हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, उतनी ही ज्यादा पर पर्सन जो है वो गुड्स एंड सर्विसेज अवेलेबल हो रहे हैं. सो जनरली द इकोनॉमिस्ट एंड द प्लानर्स ऑफ द इकोनॉमी दे जस्ट कंसिडर्ड द रियल जीडीपी हेयर इन ऑर्डर टू मेजर द मोर ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी. बट कैन वी से कि ये चीज भी हर जगह इम्प्लीमेंट हो जाएगी, नो, देर कैन बी सम लिमिटेशंस ऑफ दिस कंसेप्ट. कि जरूरी नहीं है कि हर जगह हम ये कहें कि रियल जीडीपी ही बेटर कंसिडर किया जाएगा. नो डाउट वी कैन से कि जीडीपी और वेलफेयर में एक पॉजिटिव रिलेशन है, कि जीडीपी रियल जीडीपी बढ़ेगा तो वेलफेयर बढ़ेगा, बट स्टिल देर आर सम लिमिटेशन. सबसे पहला द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम मीन्स कि ओवरऑल जो इकोनॉमी है उसमें इनकम कैसे डिवाइड हो रही है. अगर वो अनइक्वल है, अनइक्वल मीन्स कि रिचर बिकम मोर रिचर, पुअर पीपल बिकम मोर पुअर, इन दैट केस वी कैन नॉट से कि अगर इकोनॉमी के अंदर जो इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है वो अनइक्वल हो रहा है, दैट विल नॉट बी रिलेटेड टू द सोशल वेलफेयर. दैट विल नॉट बी रिलेटेड टू द सोशल वेलफेयर. कि अगर रिच पब्लिक जो है वो ज्यादा रिच होती जा रही है, पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी जो है वो खराब हो रहे हैं, मतलब वो और ज्यादा पुअर होते जा रहे हैं,
मे बी ऐसा हो रहा है कि जीडीपी तो बढ़ रही है पर वो पुअर पीपल को और ज्यादा इफेक्ट कर रही है। सो सिंपली वी कैन नॉट से कि अगर एक इकोनॉमी में जो इनकम है अगर वो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, इन दैट केस वी कैन नॉट से दैट द मोर ऑफ द जीडीपी विल अल्टीमेटली द सिंपल इंडेक्स ऑफ द और द सिंपल सिम्टम ऑफ द मोर ऑफ द वेलफेयर ऑफ द पीपल। सेकेंड वन इज द कॉम्पोजिशन ऑफ जीडीपी। कॉम्पोजिशन मीन्स कि एक्चुअल में जो जीडीपी में हम जिन गुड्स एंड सर्विसेज को हम कंसिडर कर रहे हैं तो क्या वो सभी के सभी गुड्स एंड सर्विसेज वेलफेयर से रिलेट हैं या नहीं है। अब हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले सकते हैं सिंपली कि अगर एक इकोनॉमी के अंदर डिफेंस से रिगार्डिंग गुड्स को बढ़ाया गया तो डिफेंस एक ऐसी चीज नहीं है जिससे कि आप ये कहेंगे कि डायरेक्टली वो लोगों के वेलफेयर के लिए यूज हो रहा है। नो डाउट उससे एक पीसफुल एनवायरनमेंट आ रहा है इकोनॉमी के अंदर, सोशल वेलफेयर हो रहा है इनडायरेक्टली। बट अगर आप डायरेक्टली ये सोचें कि उतने ही ज्यादा गुड्स एंड सर्विसेज लोगों के पास अवेलेबल हो रहे हैं, दैट इज नॉट ट्रू। सो मेनली डिपेंड अपॉन द वेलफेयर ऑल्सो दैट विच काइंड ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज आर मोर प्रोड्यूस्ड इन द इकोनॉमी। आप ये नहीं कह सकते कि एक्चुअल में गुड्स एंड सर्विसेज की प्रोडक्शन ज्यादा हो गई है तो अल्टीमेटली वेलफेयर हो गया है। नहीं, इट्स डिपेंड अपॉन दैट विच काइंड ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज आर प्रोड्यूस्ड बाय द इकोनॉमी। कि सपोज डिफेंस प्रोडक्शन ज्यादा हुई है सो वी कैन नॉट से कि डिफेंस प्रोडक्शन जो है वो डायरेक्टली सोशल वेलफेयर पे इम्पेक्ट करता है। ओके, आफ्टर दैट द नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस। अब ये भी नहीं कह सकते हम कि सिर्फ हम क्या करें, हम ये सोच लें कि गुड्स एंड सर्विसेज ज्यादा प्रोड्यूस हो गए हैं तो ज्यादा वेलफेयर हो रहा है। नहीं, क्योंकि आज भी हमारी इकोनॉमी में स्पेशली इन द केस ऑफ द रूरल एरिया हमारे बहुत सी ऐसी ट्रांजेक्शंस होती हैं जिसमें मनी इन्वॉल्व नहीं होती, कैश इन्वॉल्व नहीं होता। जनरली जो लोगों को पेमेंट दी जाते हैं स्पेशली इन केस ऑफ द रूरल एरिया द एग्रीकल्चरल लेबरर, तो उस वहां पर पेमेंट क्या की जाती है, जनरली दैट काइंड ऑफ पेमेंट इज मेड इन द सो मेनी वेज, कुछ भी तरीके हो सकते हैं रेदर देन कैश। तो वहां पे क्या आ जाएगा, अब कैश में नहीं हुआ इट मींस कि वो अनरिकॉर्डेड रह गया, राइट? तो उससे क्या होगा, जीडीपी को एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। अगर बहुत से ऐसे ट्रांजेक्शंस हो रही हैं जो मनी के टर्म में नहीं हो रही हैं, गुड्स एंड सर्विसेज के टर्म में ही उसको एक्सचेंज कर लिया गया, इन दैट केस वी कैन से दैट इट इज द अंडर एस्टिमेशन ऑफ द जीडीपी। और अंडर एस्टिमेशन ऑफ जीडीपी मींस दिस इज नॉट ए प्रॉपर वे टू गेट द वेलफेयर द इंडेक्स ऑफ द वेलफेयर ऑफ द इकोनॉमी। कि बहुत से इकोनॉमी में नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस होते हैं जिसके बेसिस पे हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ और सिर्फ क्या है द मेन थिंग कि रियल जीडीपी जो है वो एक वेलफेयर का सिम्टम है कि वो अगर इंक्रीज हो रहा है तो वेलफेयर इंक्रीज हो रहा है। लास्ट वन पॉइंट इज देयर दैट इज द एक्सट्रानैलिटी। अब एक्सट्रानैलिटी देखो क्या होता है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट वेरी केयरफुली। एक्सटर्नैलिटी होती है हमारे बाउंड्री से बाहर कुछ काम होने, ठीक है, और वो काम ऐसे हो रहे हैं कि जिसका मे बी आपके ऊपर एक पॉजिटिव या नेगेटिव कोई भी इम्पेक्ट आ सकता है। द मेन थिंग वी कैन से दैट एक्सटर्नैलिटी रेफर्स टू द गुड एंड बैड इम्पैक्ट ऑफ एन इकोनॉमिक एक्टिविटी विदाउट पेइंग द प्राइस और पेनालिटी फॉर दैट। कि किसी भी चीज के लिए आप प्राइस या पेनालिटी नहीं दे रहे हो बट उसका अच्छा या बुरा इफेक्ट आपके ऊपर पड़ रहा है, राइट? सो देयर कैन बी द बोथ काइंड ऑफ एक्सटर्नैलिटी, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। जनरली पॉजिटिव कब होती है, जब आपके कोई अच्छा इम्पैक्ट आया, और नेगेटिव कब आती है, जब आपके ऊपर कोई बैड इम्पैक्ट आया। कि सुपोज लगाइए, लेट अस टेक एन एग्जाम्पल पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी कि मिस्टर एक्स है, उसने गार्डन मेंटेन किया और मिस्टर वाई उसका नेबर है। नो डाउट इससे क्या होगा, मिस्टर वाई का भी वेलफेयर बढ़ेगा क्योंकि उसके आसपास एक क्लीन एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा। बट वाई ने उसके लिए कुछ पेमेंट नहीं दी, फिर भी उसको ये बेनिफिट मिला,
क्योंकि उसके नेबरहुड में किसी पर्सन ने ये काम किया। बट अगर ऑपोजिट साइड पे हम नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी की बात करें, तो यहाँ पर क्या है कि सुपोज एक पर्सन स्मोक कर रहा है या फैक्ट्रीज स्मोक क्रिएट कर रही है, स्मोक क्रिएट करने से क्या हो रहा है, पॉल्यूशन आ रहा है, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रियल वेस्ट को क्या किया जा रहा है, रिवर में फेंका जा रहा है जिससे वाटर पॉल्यूशन आ रहा है, तो इससे क्या है, सोशल वेलफेयर कम हो रहा है, राइट। बट मेजोरिटी टाइम जो फार्मर्स है उनको कोई पेनल्टी नहीं देनी पड़ती, बट फिर भी उसका इम्पैक्ट जो है नेगेटिवली ओवरऑल इकोनॉमी के लोगों पे आया। सो द जीडीपी वी कैन नॉट से देर कैन बी द पॉजिटिव एंड नेगेटिव बोथ काइंड ऑफ द एक्सटर्नैलिटीज। और अगर हम जीडीपी को एक वेलफेयर का इंडेक्स कंसीडर कर रहे हैं, तो पॉजिटिव और नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज के होते हुए वी कैन नॉट से दैट दीज आर द एप्रोप्रिएट इंडेक्स ऑफ वेलफेयर द मेन थिंग। सो देयर कैन बी द वी इन कंक्लूजन वी कैन से दैट अकॉर्डिंग टू दीज लिमिटेशंस वी कैन नॉट से दैट जीडीपी इज अ प्रॉपर इंडेक्स ऑफ वेलफेयर, देर आर सम लिमिटेशंस। और जनरली क्या होता है, इन लिमिटेशंस की वजह से हम ये कह सकते हैं कि बहुत सी ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं जिसमें हम जीडीपी को जो है एक प्रॉपर इंडेक्स की तरह कंसीडर नहीं कर सकते। देर आर सम बेसिक थिंग्स इन विच इट दिस काइंड ऑफ द प्रोग्राम इज नॉट इम्प्लीमेंटिंग और होल्डिंग गुड, वी कैन से।